तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस आज हम चलाने वाले हैं 2 स्पीकर वाले एक टॉप, जो कि हम डबल डबल वाले 3 टॉप चलाएंगे। तो पहले अपन तीनों टॉप को व्यवस्थित चलाएंगे। दो स्पीकर वाले 3 टॉप है अपने पास। तो ये है गाइस, इसमें 10 वोल्ट का एक स्पीकर है, जो कि 6 स्पीकर लगेंगे, 60 वाट हो जाएंगे, 60 वोल्ट। और अपने पास ये है बड़ी मशीन, जो कि आसानी से इनको चला लेंगे। तो फिलहाल इनका कनेक्शन करते हैं। तो सिंपली गाइस अपन को कुछ नहीं करना है, ये 2 वायर जो इस मशीन के स्पीकर में लगाने के, तो 3 स्पीकर ये 2 एक में लगा देंगे और एक वायर स्पीकर का एक में लगा देंगे। तो फिलहाल वाइट वाले में मैं 2 लगा रहा हूँ। तो गाइस वाइट वाले में एक ही लगा लेते हैं और ग्रीन वाले में अपन दोनों साइड वाले टॉप का कनेक्शन कर देंगे। तो ये फिलहाल हरे वाले में भी मैंने एक टॉप का कनेक्शन कर दिया है। अब जो है एक टॉप बचा है, इसका कनेक्शन भी हम ग्रीन वाले में कर देंगे। तो ये आसानी से ग्रीन वाले में हो चुका है। तो गाइस ये मैंने स्पीकर अच्छे वाले यूज़ कर रखे हैं, क्योंकि इनकी आवाज़ भी काफ़ी अच्छी आती है, तो आपको रियल ऑडियो में सुना के बताएंगे। तो फिलहाल जो है ये मैंने कनेक्शन कर दिया और इसका प्लस माइनस का जो है हम DC 12 वोल्ट बैटरी में कनेक्शन कर देंगे। फाइनली गाइस कनेक्शन भी हो चुका है। फाइनली कनेक्शन जो हो चुका है और बैटरी में भी मैंने दे दिया है DC 12 वोल्ट। तो चलो फाइनली इसको स्टार्ट करते। तो गाइस मैं आपको बता दूं, ये है मास्टर और ये है वॉल्यूम और ये है ट्रिबल। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ये जो बटन है इसको हमें बाहर खींचना होगा। Welcome to Raj Radio. The Bluetooth device is ready to pair. तो गाइस चलो ब्लूटूथ कनेक्ट करते हैं।